रात के ठीक 12 बजे राहुल का फ़ोन बजा। स्क्रीन पर लिखा था माँ। राहुल घबरा गया क्योंकि उसकी माँ का देहांत हुए 1 साल हो चुका था। डरते डरते उसने कॉल उठा ली। उधर से धीमी आवाज़ आई, बेटा दरवाज़ा खोलो, मैं बाहर खड़ी हूँ। राहुल का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। उसने कांपते हाथों से दरवाजे की झिर्री से बाहर देखा। बाहर कोई नहीं था। तभी उसके कंधे पर किसी ने हाथ रखा और कान में फुसफुसाया, मैं तो अंदर हूँ।